सोचिए, एक ऐसी ट्रेन जो गोली से भी तेज दौड़े और फिर भी इतनी सुरक्षित हो कि 50 साल में एक भी जान न गई हो। हाँ, ये है जापान की शिनकानसन बुलेट ट्रेन, जो 1964 में दुनिया को दी गई थी। टाइम की इतनी पक्की कि लेट होना मतलब बस सेकंड्स का फर्क। जापान ने दुनिया को दिखा दिया कि परफेक्शन और भरोसा कैसा होता है। लेकिन जब बारी आई चीन की, तो खेल ही पलट गया। चीन ने सिर्फ बुलेट ट्रेन बनाई नहीं, बल्कि पूरे नेटवर्क पर राज कर लिया। आज दुनिया का सबसे बड़ा हाई स्पीड रेल नेटवर्क चीन के पास है। 40,000 किलोमीटर से भी ज्यादा ट्रैक और स्पीड इतनी कि 350 किलोमीटर आम बात है। कुछ ट्रेनें तो 600 किलोमीटर तक उड़ने को तैयार हैं। तो अब सवाल सीधा है, भरोसा चाहिए तो जापान की सवारी करो और स्पीड चाहिए तो चीन की।